एक पुरानी रेल की पटरी के किनारे एक छोटा सा खरगोश एक केले का पौधा लगाता है। वो रोज उसे पानी देता है, धूप से बचाता है और उससे बात भी करता है जैसे अपना दोस्त हो। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर हरे पीले केले देने लगता है। खरगोश खुश होकर रोज वहां आता है। लेकिन एक दिन अचानक उसी पटरी पर तेज रफ्तार से एक पुरानी मालगाड़ी आ जाती है। खरगोश दौड़कर उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन गाड़ी उस पौधे को कुचलकर निकल जाती है। कुछ दिन बाद उसी जगह फिर एक छोटा सा केला पौधा उगने लगता है। खरगोश उसे देखता है, हाथ जोड़कर थैंक यू कहता है, लेकिन आंखों से आंसू फिर भी गिरते रहते हैं।